आज भी हमारे भारतीय समाज की बहुत बड़े तबके में बेटी को अनचाही माना जाता है। आज भी बेटी के जन्म को कोई बहुत बड़ी खुशी की बात नहीं मानी जाती है। आज भी नववधु को आशीर्वाद में पुत्र रत्न की प्राप्ति का आशीर्वाद ही दिया जाता है। और वो बेटी जो कि अपने परिवार के, समाज के इच्छाओं के अनुरूप, आशाओं के अनुरूप जीवन भर अलग अलग भूमिकाएं निभाती है। तो इन्हीं इसी तरह की भावनाओं को समेटते हुए मैंने एक कविता लिखी है, जिसका शीर्षक मैंने दिया है अनचाही। तो ये कविता कुछ इस तरह से है। अनचाहे ही आ जाती हूँ मैं, बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। अनचाहे ही आ जाती हूँ मैं, बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ मैं। कभी मेरा इंतजार, मेरी आशा नहीं की जाती है। मेरे जन्म लेते ही निराशा सी पसर जाती है। मेरा जब जन्म होता है शायद ही कहीं खुशी मनाई जाती है। ज्यादा जरूरी हो तो बस रस्म निभा ली जाती है। मुझे लेकर कोई सपने नहीं, मुझे लेकर कोई अरमान नहीं। ये सच है, आज भी बेटी को लेकर ये सपने नहीं होते हैं कि वो बड़ा होकर क्या बनेगी। सबसे पहले ये चिंता होती है कि इसकी शादी कैसे करेंगे। जब तक ये शादी लायक नहीं हो जाती तब तक हम इसकी इज्जत कैसे बचा कर रखेंगे। तो ज्यादा जरूरी हो तो बस रस्म निभाई जाती है। मुझे लेकर कोई सपने नहीं, मुझे लेकर कोई अरमान नहीं। बस दहशत, डर और चिंता पाली जाती है। ओह बेटी हो गई तुम्हारी, इस बात की तो बस सहानुभूति जताई जाती है। क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। छोटी सी किलकती हूँ, फुदकती हूँ, ज्यादा पसंद नहीं आती हूँ। भाई कूदे फांदे कहीं भी जाए, पर बहुत से नियमों से बांधी जाती हूँ। सहमना, डरना, नजरें झुकाना ये जरूरी है मेरे लिए। सहमना, डरना, नजरें झुकाना ये जरूरी है मेरे लिए। जोर से बोलने का हक नहीं मुझे, क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ। क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। घर की सारी इज्जत का बोझ अपने कंधों पर शहर से उठाती हूँ। बेटी कुछ भी करे चाहे इज्जत से उसको जोड़ ही दिया जाता है। तो घर की सारी इज्जत का बोझ अपने कंधों पर शहर से उठाती हूँ मैं। सबके हालात समझ सबका ख्याल रखती हूँ मैं। सपने अपने बुनती, लेकिन पहले औरों के सपने पूरे करती हूँ मैं। सपने अपने बुनती, लेकिन पहले औरों के सपने पूरे करती हूँ मैं। अपने सपने पूरे करने का हक कभी नहीं पाती हूँ मैं। क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ मैं। अब मेरा घर, रिश्ते, देश, वेश, परिवेश सब बदल जाता है। ससुराल जाकर भी सबको संभालती हूँ। सबको समझना, सबका ख्याल रखना, शिकायत का मौका नहीं देती हूँ। ताने सुनती हूँ, कभी कभी जिल्लत भी सहती हूँ। ताने सुनती हूँ, कभी कभी जिल्लत भी सहती हूँ, पर कुछ ना कहकर माँ बाप की इज्जत बनाए रखती हूँ। वहां भी सबके सपने पूरे करती, अपने सपने बस निहार भर लेती हूँ। क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। एक जीवन को अपनी कोख में रख रक्त से सींचती हूँ। एक जीवन को अपनी कोख में रख रक्त से सींचती हूँ मैं। अपने दूध से उसे पालती पोसती बलवान बनाती हूँ मैं। वो सोता है तो सोती हूँ, वो जागता है तो जागती हूँ, वो रोता है तो तड़पती हूँ मैं। नींद, भूख, प्यास, आराम सब छोड़ उसका जीवन संवारती हूँ मैं। कभी कोई कष्ट ना होने देती, उसकी हर परेशानी के आगे ढाल बनी रहती हूँ। पर जब कोई पूछे उसकी पहचान पर जब कोई पूछे उसकी पहचान, धीरे से उसके पिता का नाम लिखा जाती हूँ। क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। बच्चों को कुछ चाहिए तो पति से मिन्नतें करती हूँ। पिता खींचे तो बच्चों को समझाती हूँ मैं। बच्चे करें पढ़ाई तो रात भर जाग लेती हूँ। दिन भर पति के काम में हाथ भी बटा लेती हूँ। बच्चे करें पढ़ाई तो रात भर जाग लेती हूँ। दिन भर पति के काम में हाथ भी बटा लेती हूँ मैं। और जब बच्चा मेरा कुछ बनकर नाम रोशन करे पिता का और जब बच्चा कुछ बनकर नाम रोशन करे पिता का,
तो बड़ी खुशी से फक्र महसूस कर लेती हूँ, क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ मैं, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। मुझे नहीं पता क्या पसंद है मेरी, बस जो बच्चे और पति छोड़ दे वही अमृत मान ग्रहण कर लेती हूँ। जो नापसंद मेरे पति को उससे बात नहीं करती हूँ मैं। जहां सास को गवारा नहीं वहां नहीं जाती हूँ। ससुर जी बहुत संस्कारी हैं। ध्यान दीजिएगा कि ससुर जी बहुत संस्कारी हैं, इसलिए घूंघट रख लेती हूँ मैं। उसमें दिखे या ना दिखे पर सारा काम कर लेती हूँ। चाहे थकूं या हारूं पर अपनी जिम्मेदारी बखूबी संभाल लेती हूँ मैं, क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ मैं, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ। कभी पिता, कभी पति, तो कभी बेटे के नियमों में बंधी रहती हूँ। कभी पिता, कभी पति, तो कभी बेटे के नियमों में बंधी रहती हूँ। सब कहते हैं हमें मिल गई आजादी, सब कहते हैं हमें मिल गई आजादी, पर सच बताऊं तो कई मालिकों की गुलामी सहती हूँ मैं। पैदा होने से लेकर यौवन तक, पैदा होने से लेकर यौवन तक दूजे घर जाने वाली अमानत होती हूँ मैं, और जवानी से मृत्यु तक दूजे घर से आई पराई नार होती हूँ मैं। पैदा होने से लेकर यौवन तक दूजे घर जाने वाली अमानत होती हूँ मैं, और जवानी से मृत्यु तक दूजे घर से आई पराई नार होती हूँ मैं। बेशक जन्म से अंतिम क्षण तक सांसें मेरी होती हैं, पर उन पर हुकूमत किसी और की होती है। बेशक जन्म से अंतिम क्षण तक आत्मा मेरी होती है, पर उस पर मालिकियत किसी और की होती है, क्योंकि अनचाहे ही आ जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ, क्योंकि बिना दुआओं के ही पैदा हो जाती हूँ।